ये गाय बहुत ज्यादा दूध देती है और ये भूखा किसान सारा दूध पी जाता है। फिर भी भूखे किसान का पेट नहीं भरता तो वह कबूतर से बड़े प्यार से खाना मांगता है। कबूतर फिर कहीं से एक सोने का मटका लेकर आता है और फिर कबूतर मटके में एक पिज्जा डालकर भाग जाता है। अचानक मटके में से बहुत सारे पिज्जा निकलते हैं। भूखा किसान सारे पिज्जा खा जाता है, जिसकी वजह से किसान का पेट खराब हो जाता है और वह दर्द से चिल्लाने लगता है। फिर कबूतर किसान के पेट पर हरे रंग का शरबत डालता है, जिससे किसान ठीक हो जाता है। लेकिन फिर कबूतर रोने लगता है क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।